Here we have plums straight from the tree. कितना मिठा है यार कितना मिठा है. There are a lot of fruits. Here we have apples. That is apricot. Plum. Here he goes to pluck one or two so that we can taste. Ripe वाले लेना. Here we have plums straight from the tree. कितना मिठा है यार कितना मिठा है. कितना ब्यूटीफुल है सब कुछ. हर जगह देयर आर फ्रूट्स. तो उसने हम लोग वहाँ पर कुटा माउंटेन गया एंड देन लाइक उसने बताया अरे श्री तेरे पास तो इतना हर्ब्स है यहाँ पर. सैलेड में ये यूज कर, यहाँ पर ये यूज कर, चाय में ये यूज कर. ओह माय गॉड देयर आर सो मेनी. मिंट, पेपरमिंट. अच्छा पेपरमिंट भी यही होता है. ओह ये भी है पेपरमिंट. ओके दीज आर पेपरमिंट्स. ये एंड देयर आर डिफरेंट वैरायटीज ऑफ पेपरमिंट्स है. कितने हर्ब्स हैं यहाँ पे. हाँ आई थिंक एंड दूसरा भी है ये. इट स्मेल्स सो गुड. हाँ चाय के साथ. यहाँ से स्टार्ट होता है कुटा माउंटेन जो वो आगे माउंटेन बोल रहा था. अच्छा ये सारा फ्रूट है ऊपर तक फ्रूट है. ओ वाओ. सारा एप्पल्स है आई बिलीव है ना उधर. एप्पल्स के क्या है. ये तो वो है एप्पल. हरबख्श हैप्पी. हरबख्श हैप्पी. उसके पीछे है. एक नाशपाती तोड़ो. That's the beauty of living in nature. तो यहाँ आपने पीछे देखा जैसे यहाँ पे फ्रूट्स के और फ्रूट नेचुरल फ्रूट कोई भी उसमें ऐसी जो आपकी बॉडी को इफेक्टेड हो ऐसी चीज़ नहीं होगी. फ्रेश बिल्कुल ऑर्गेनिक. अभी हमने खुरमानी खाई. आज तक मैंने खुरमानी वो कभी नहीं खाई होगी. और प्लम खाया वो भी कभी नहीं खाया होगा. इतना मीठा और बिना किसी दवाई के आपको बिना दवाई बिना पेस्टिसाइड किसी भी चीज़ से ऐसा नेचुरल लगा हुआ है. आप देखिए पीछे देखिए नेचुरल बिल्कुल सारा कुछ नेचुरल है यहाँ पर. सो वी आर गोइंग फॉर अ गुड वॉक हाइक के लिए ताकि हम यहाँ की नेचुरल ब्यूटी को एंजॉय कर सकें. तो ये चीज़ें शायद ही हमने देखनी थी. सारा क्रेडिट नितिन पाजी और श्रेय को जाता है और पूरा एंजॉय करा रहे हैं. और नेचर का जो हमने आज चीज़ें देखी लाइक एप्पल ट्रीज, प्लम ट्रीज, काफ़ी कुछ ऐसा कुछ देखने को मिला जो आज तक हमने किसी भी हिल स्टेशन पर जाकर नहीं देखा. और सारा क्रेडिट इनको जाता है. और इनका होम स्टे मैंने आपको पहले वाले व्लॉग में भी दिखाया, अभी भी दिखाऊंगा और भी. और स्पेशल थैंक्स करता हूँ इनका जो इतना कुछ हमारे को देखने को मिला. वो देखो अभी भी वो भरे हुए हैं पेड़. आप देख सकते हैं ट्रीज सारे जितने भी हैं सब पूरे फुल लोड है. फुल लोड फ्रूट्स के साथ. ऊपर ना वो रेड. देखो वी कैन प्लक इट डायरेक्टली. दीज आर द एप्रिकॉट्स. इसको तोड़ो और खाओ. इट्स रेडी टू ईट विदाउट एनी पेस्टिसाइड्स. और इतना मीठा इतना यमी है. ये कच्चा अगर नहीं गिर रहा ना तो. लुक एट द नेचर.
at its best. Okay. So we are going towards the buildings, which are 300-400 years old. Ancient buildings we can say. But people are living over there, abhi bhi. So this is so simple. बहुत simple life है यहाँ के लोगों की. Fruits तोड़ो, खाओ. Vegetables, they grow vegetables on their own और उसी को they eat. That tree. Hi. See fruits. हर जगह fruit है ना? हर जगह. So this is the cafe, which is that's 100 years old, right? This building. So this is almost 100 years old building. जिसमें लोग रहते हैं and they provide you homestay also. कोई भी tourist आता है तो they can stay over here. नेक्स्ट टाइम आना चाहोगे थे? Of course, anytime. So जितनी भी buildings यहाँ पर आप देख रहे हो, apart from 1 or 2, सब buildings 300-400 years old. Ancient buildings they are. देखो view, look at that. Harbaksh. Harbaksh. Hello, Harbaksh enjoying his fruit. क्या खा रहे हो हरबख्श आप? What are you eating? Pear? Pears. Yummy? Happy? Are you happy? ये देखो apples. यहाँ पे you can find apples. आपको मिलेंगे plums, apricot, बहुत तरीके का fruit which you can pluck and eat. Yes, you cannot pluck in bulk. हाँ, आप उतना तोड़ के खा सकते हो जितना आपको खाना है. It is not allowed here कि आप बहुत सारे flowers को pluck करो या fruits को pluck करो and अपने साथ लेके जाओ. No, you can pluck fruit and have it. बस इतना ही. ये हिमाचल का बिल्कुल एक डिफरेंट साइट है which we are showing to you. बहुत I would say 1% टूरिस्ट सिर्फ यहाँ पर आता है. अदर देन सब लोकल्स हैं यहाँ पर. It is so beautiful. See, you are right in between the nature. Look at the clouds. Dogs. And dogs are so friendly, they won't bite you. यहाँ के सी ये सारी वो वाली खुरमानीज़ हैं जो ख़राब हो चुकी हैं, ओवरराइप्ड हो चुकी हैं. तो अब ये लोग यहाँ पे सब कलेक्ट करेंगे. दे विल टेक इट और फिर इसका ऑयल बनेगा विच इज़ वेरी वेरी यूज़फुल. यहाँ के लोकल लोग हैं. हेलो. सो क्यूट. दे आर सो वेलकमिंग. बहुत अच्छे लोग हैं यहाँ के. Such a different and good experience we have. देखो, this is the tree which is full of apricots. चलो, let's go. So this is the आटा चक्की जो कि हाइड्रोलिक के साथ चलती है. वहाँ से पानी आता है and उससे ये रन करती है. And it is almost 400 years old. Harbaksh. No. Father duty is on.
ऑल थैंक्स टू आवर ऑनर्स जो हमें यहाँ लेकर आए हैं. अदरवाइज नॉर्मल लोग यहाँ पर आने के लिए इट्स टफ. वी आर सो ग्रेटफुल कि हमें इतने अच्छे ऑनर्स मिले जो हमें यहाँ लेकर आए. एंड दे हैव इंट्रोड्यूस्ड अस टू दिस ब्यूटिफुल प्लेस. The owners are really nice. इनका होम स्टे आई विल डेफिनेटली रिकमेंड. दे आर सो वेलकमिंग. सो लोकल्स ने ये घर खुद से बनाया. दिस इज़ मेड अप ऑफ स्टोन्स. सब लोग यहाँ पे घर खुद से बनाते हैं. एंड दे मेक इट रियली स्लोली क्योंकि बहुत स्लो प्रोसेस है ये स्टोन्स के साथ घर को बनाना. Look at this. I'll walk slowly because मुझे थोड़ा सा स्लिप होने का डर रहता है. I am a mess. Like look at this. Look at this. इतना भी नहीं आएगा. क्या है? ओह वाव, एप्रिकॉट्स. लेट्स टेस्ट द एप्रिकॉट. एक नहीं अनेक, बहुत सारे हैं, जितने मर्जी खाओ. एंड इट्स सो स्वीट. बहुत टेस्टी है. मतलब ऐसे फ्रूट्स हमें नहीं मिल सकते वहाँ पर, है ना. कितना टेस्टी है. स्मोकी इधर स्मोकी को मार लाइट जलाओगे. दे दो. खाएगा. अभी व्हाट टाइम इट इज? बॉन आर्टिफिशियल बॉन 7. 8 बजने वाला है. अच्छा 8 बजने वाला है. 7:40. ओह अभी लाइट है यहाँ पे. गुड. हाँ वही तो मैं हरबक्स हैप्पी. हरबक्स आर यू हैप्पी? से हैप्पी. हरबक्स से हेलो. हाउ आर यू? सो आई होप कि आप सब लोगों को हमारा ये वाला व्लॉग अच्छा लगा होगा. हमने ट्राई करा अपनी तरफ से कि आपको एक डिफरेंट साइड ऑफ हिमाचल दिखाया जाए जो अभी बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं हुआ हुआ. एंड स्टे ट्यून. अब हम आपसे मिलेंगे हमारे नेक्स्ट व्लॉग में. तब तक आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू.